नमस्कार। पूरनमल सन्स प्लम्बिंग नेटवर्क में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा पूरनमल सन्स प्लम्बिंग नेटवर्क की मोबाइल एप्लीकेशन प्लम्बर भाई को किस तरीके से इस्तेमाल करें। एप्लीकेशन ओपन करने के बाद में अपना पंजीकृत मोबाइल नंबर डालें, अपना सेट किया गया पासवर्ड डालें और लॉगिन का बटन दबा दें। ऐसा करने के बाद होम स्क्रीन ओपन होगी जो कुछ इस प्रकार दिखेगी। सबसे ऊपर आपके स्टोर का नाम लिखा होगा। उसके बाद में पहले डब्बे में अवेलेबल पॉइंट्स लिखे होंगे, यानी कितने पॉइंट्स आपके पास में बचे हैं। अगले डब्बे में लिखा होगा डिस्ट्रीब्यूटेड पॉइंट्स, यानी कि कितने पॉइंट्स आप अपने प्लम्बर भाइयों को बांट चुके हैं। सीधे हाथ के कोने पर आप देखेंगे 3 डंडियों में एक मेनू का बटन बना है। इसे दबाएं। यहां पर आपको पॉइंट ये 4 ऑप्शन दिखेंगे। सबसे पहले ट्रांसफर पॉइंट्स टू प्लम्बर पर जाएंगे। इस ऑप्शन पर जाने के बाद आप अपने प्लम्बर भाई को पॉइंट्स ट्रांसफर कर सकते हैं। इस पर क्लिक करें, सिलेक्ट प्लम्बर पर क्लिक करें। यहां पर आपके सभी रजिस्टर्ड प्लम्बरों का नाम आ जाएगा। इसके बाद प्लम्बर भाई ने जितने की खरीदी करी है उतना अमाउंट डालें। तीसरे बॉक्स में अपने आप पॉइंट कैलकुलेट होके आ जाएंगे। उसके बाद में सबमिट का बटन दबा दें और पॉइंट्स ट्रांसफर हो जाएंगे। अगला मेनू के अंदर हम व्यू पॉइंट्स लेजर पर आएंगे। यहां पर क्लिक करने के बाद में आपको अपने सभी पॉइंट्स का आवागमन दिखेगा। आपको कितनी तारीख को कौन से पॉइंट्स आए, कितनी तारीख को आपने किस प्लम्बर को पॉइंट्स दिए, ये सभी आपको यहां पर दिखेगा। मेनू में जहां पर आपकी दुकान का नाम लिखा है उस पर क्लिक करेंगे तो आपको अपनी दुकान का प्रोफाइल दिखेगा। इसके अंदर आपको कितने पॉइंट मिले हैं, आपके कितने पॉइंट एक्सपायर हो गए हैं, आपका पूरा नाम, आपकी दुकान का नाम, आपका पता और फोन नंबर सभी जानकारी मिलेंगी। किसी भी समय होम पर जाने के लिए ऊपर लिखे पूरनमल सन्स या सूर्य के निशान पर दबाएं तो अपने आप होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। धन्यवाद।